पनीर तवा मसाला बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बच्चे बड़े सबको पसंद आता है और बनाना भी इसे इतना मुश्किल नहीं है। नमस्कार दोस्तों, यमी इंडियाज़ किचन में आपका स्वागत है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल बटन को भी दबा लें। रेसिपी में इस्तेमाल हुई सारी सामग्री का लिस्ट मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पनीर को मैरिनेट कर लेते हैं। हमने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है, इसमें हम डाल लेंगे 2 बड़े चम्मच दही के। इसमें हम डाल लेंगे 1/4 छोटा चम्मच हल्दी, 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच नमक या स्वादानुसार और 1 बड़ा चम्मच तंदूरी मसाला। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच कुकिंग ऑयल। इसे भी मिला लेंगे। ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। हमने 200 ग्राम पनीर लिया था, इसे हमने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। इसे हम इसमें डाल लेंगे। इसे हम धीरे हाथ से चलाएंगे जिससे कि पनीर टूटे ना, और इसे अच्छे से इसके ऊपर कोट कर लेंगे। अब हम इसमें 1 बड़ा चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे। आप अगर पहले मिक्सचर में ऐड करते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। ये अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग हो गई है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपना मसाला बना लेते हैं। हमने एक बड़ा तवा ले लिया है। अगर आपके पास बड़ा तवा ना हो तो आप इसे छोटे तवे में भी बना सकते हैं। इसमें हम डाल लेंगे लगभग 1.5 बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल। आप 1 से 1.5 चम्मच यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से हम फैला लेंगे। अब हम इसमें डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, इसे भून लेंगे। जीरा को भूनते हुए लगभग आधा मिनट हो गया है। अब हम इसमें डाल लेंगे 1 प्याज बारीक कटा हुआ। इसे हम चला लेंगे। इसे हम अच्छे से भून जाने देंगे। प्याज को भूनते हुए लगभग आधा मिनट हो गया है। इसे हम एक बार चला लेंगे। आंच अभी मैंने तेज पे रखा है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच नमक या स्वादानुसार। हमें ध्यान रखना है कि नमक हमने मैरिनेट करते हुए भी डाला था पनीर में। अब अपने स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डालें। इसके साथ ही हम डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच तंदूरी मसाला। इसे भी चला लेते हैं। और इसे भी आधे मिनट के लिए पकने देंगे ऐसे ही। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे 1 टमाटर बारीक कटा हुआ। आप चाहें तो आप टमाटर का प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आंच को हम अभी मीडियम कर देते हैं और इसके ऊपर ये लिड लगाकर इसे कुछ मिनट के लिए पका लेते हैं, जब तक कि टमाटर सारे अच्छे से गल ना जाएं। इसे ढक के पकाते हुए लगभग 1.5 से 2 मिनट हो गया है। एक बार हम चेक कर लेते हैं। अच्छा मसाला लग रहा है ये। टमाटर इसमें अच्छे से मिक्स होने लगा है। अब हम इस मसाले को एक किनारे कर देते हैं। मैंने नॉन स्टिक तवा यूज़ किया है तो मेरे पास अभी थोड़ा सा तेल तवे में आप देख सकते हैं कि लगा हुआ है।
अगर आप लोहे का तवा यूज़ कर रहे हैं तो आप अभी थोड़ा सा और इसमें तेल डाल लें। मैं इसमें आधा छोटा चम्मच तेल डालता हूँ अभी। इसे अच्छे से हम फैला लेंगे जिससे कि पनीर जब हम इसमें डालें तो वो चिपके नहीं। हमारा पनीर भी मैरिनेट हो गया है। अब हम इसमें पनीर डाल लेंगे। हमने आंच को भी मीडियम टू लो पे रखा है। पनीर को हम अच्छे से इसमें पका लेंगे जिससे अच्छी तरह से वो सिक जाए। इसे पकाते हुए लगभग 2 मिनट हो गया है। एक बार हम इसे पलट लेते हैं। लगभग 2 मिनट और हो गया है। एक बार हम इसे फिर से पलट लेते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। देखिए अच्छे से पक गया है अभी। अब हम इसमें ये सारे मसाले मिक्स कर लेते हैं। अगर आप बिना ग्रेवी का बनाना चाहें तो आप बस ऐसे इसे फ्राई कर लें और फिर मज़ा लें तवा पनीर का। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये सारे टमाटर भी बहुत अच्छे से गल गए हैं और ये लीजिए हमारा मज़ेदार तवा पनीर मसाला बनके तैयार हो गया है। रोटी या नान के साथ आप इसका मज़ा ले सकते हैं। पराठे के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है। अब हम सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए मज़ेदार तवा पनीर मसाला बनके तैयार है। आप इसका लुत्फ़ उठाइए। आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो करें। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप अगर वीडियो को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल पे जाएं। उसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। पनीर की और मज़ेदार रेसिपी अगर आपको देखनी है तो उसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही आप अपने स्क्रीन पे ऊपर देख सकते हैं इसका प्लेलिस्ट डिस्प्ले हो रहा है। आप वहां से क्लिक करके जा सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।